अजीत। क्या नाम है आपका? अजीत। अजीत। कहाँ रहते हो आप? ओसकास में रहता हूँ। आपने चूषक क्रिया करी थी? शोषक क्रिया 15 दिन करी थी। चूषक क्रिया करने से 15 दिन करने से आपकी कैसे आवाज आई? आवाज आ गया। आवाज आ गई आपकी वापस? आवाज आ गया। कैसे बोल के दिखाओ सबको। जय बोलेगी। जय बोलेगी। हाँ। और आपको क्या है दिक्कत? मेरा क्या मतलब फूड ड्रॉप आई ड्रॉप और लेफ्ट राइट साइड पैरालिसिस है। अब आपकी पहली बारी में नस चालू हो गई है? पहली बार है। हाथ चल गया? हाथ चल गया। चलाओ हाथ एक बारी। ताली मारो एक बारी। पहला पैर चलाना एक बारी। पैर उठा के। हाँ ये पंजा नहीं रखना, एड़ी रखनी है हमने। एड़ी। हाँ ये चलो एक बारी। चलो वहां तक रखो। शाबाश। ये फुट ड्रॉप है शिवा। बस